नाज़रीन, जहां एक तरफ वर्ल्ड वाटर डे मनाया जा रहा है तो दूसरी तरफ जिला पुंछ में जगह जगह पानी जो है वो ज़ाया हो रहा है। लोगों को पानी दस्तयाब नहीं हो रहा है और महकमा सेहत आमा की नाक़िस कारकर्दगी की वजह से हज़ारों लीटर पानी हर रोज़ ज़ाया हो रहा है। मेंढर में भी कई मुकामात पर पानी की पाइपलाइनें फटी हुई हैं, जिनसे हर रोज़ हज़ारों की लीटर की तादाद में पानी ज़ाया हो रहा है। आज वहां के मुकामी लोगों ने गम और गुस्सा का इजहार करते हुए महकमा को मुतहरिक रहने की अपील की। आइए देखते हैं राही कपूर की ये रिपोर्ट। पीएचई की बात जो है, पीएचई के मंत्री और सरकार जो बोलती है कि हम पानी बचाते हैं और पानी अवाम तक पहुंचाते हैं, यहाँ तो हालात ऐसे हैं कि कुछ तो गांव ऐसे हैं जहाँ पीएचई की स्कीमें जो हैं नाम से चल रही हैं, वो पैसा कहाँ गया, वो पाइपें कहाँ गई, वो स्कीम ही नहीं चल रही। दूसरी बात यह है कि जहाँ कहीं पानी चल रहा है तो वो गंदी जो नालियाँ हैं, नालियों के बीच में और पाइपें जहाँ लीक करती हैं तो वहाँ ये कागज़ के टुकड़े बांधते हैं और कपड़े के टुकड़े बांधते हैं और वो गंदा पानी जिसमें कुत्ते भी और गंदी नाली का जो पानी है वो भी उसमें मिक्स कर होके जाता है और वो आवाम आगे पीती है। तो ये हालात जो पीएचई डिपार्टमेंट के हैं और मंत्रियों, सरकार के और डिपार्टमेंट के, इस डिपार्टमेंट की तरफ से कोई एडमिनिस्ट्रेशन या कोई सरकार नहीं देख रही और आवाम को तबाह करने के लिए या तो कोई स्कीम है इन्होंने बनाई हुई, कुत्ते भी वहीं पानी पीते हैं और वही पानी लोग पीते हैं। तो यहाँ इन्होंने इंसान को और कुत्ते को बराबर करके रखा है। तो मैं मंत्री जी से कहूँगा कि अगर आप ऐसा पानी पी सकते हैं तो फिर हमारे लिए भी ये पानी सूटेबल है। तो महकमा अगर पी सकता है तो हमारे लिए भी सूटेबल है। अगर आप नहीं पी सकते तो हमारे लिए ऐसा करते हो तो इस पे मैं सरकार से कहूँगा कि सरकार इस पे ध्यान दे।